बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास ये इन्वर्टर रिपेयर के लिए आया हुआ है। तो इसमें जो थे ये 3 मोसफेट जले हुए थे, एक इनपुट का दो आउटपुट के। तो इसमें जो है वो लगे हुए हैं 7N50 और के 4145। तो मैंने जो है अभी इसको बिल्कुल साफ़ कर लिया। अभी जो है इसके स्विचिंग वगैरह चेक करते हैं कि आया स्विचिंग वगैरह बन रही है या नहीं, क्योंकि ये स्विचिंग के बगैर तो बिल्कुल चलेगा ही नहीं। जब तक स्विचिंग ओके नहीं होती तो ये चलेगा भी नहीं। तो इसकी स्विचिंग चेक करते हैं और देखते हैं कि इसमें जो है स्विचिंग आ रही है या नहीं। मैंने ये देखें ग्रीन एलईडी चल गई है और यहाँ से जो है ना इसको चेक करते हैं कि आया हमारी स्विचिंग जो है बिल्कुल 5 या 4 के बराबर आनी चाहिए। तो माशाल्लाह 5 आ गई, देख लें। और इस पे भी 5 और यहाँ पे, तो यहाँ पे भी 5 होनी चाहिए। तो यहाँ पे भी बिल्कुल राइट है और यहाँ पे भी राइट है। और यहाँ पे ग्राउंड होना चाहिए। और यहाँ पे जो है ना ये देखें 13 वोल्ट और दूसरी साइड में जो है आउटपुट साइड में तो देखें 5 वोल्ट, क्योंकि इस एसी को 5 वोल्ट ही चाहिए। तो अभी जो है इसके ऊपर मोसफेट लगाते हैं और देखते हैं दूसरी साइड वाली स्विचिंग बनती है या नहीं बनती। मैं इसको बंद कर रहा हूँ और यहाँ से जो है इसको साफ़ करते हैं और स्विचिंग लगाते हैं। मोसफेट लगाएंगे। मोसफेट लगाने के बाद जो है देखते हैं हमारा सिस्टम जो है वो चालू होता है या नहीं। तो ये दूसरी साइड से ही जो है ये साफ होंगे ऐसे ही। तो इसको ऐसे ही कर लेते हैं और इनको साफ़ करते हैं। और यहाँ पे जो है 41-45 ही लगाएंगे, देखेंगे कि वो और ये दूसरी साइड भी इसकी जो है वो साफ़ कर लेते हैं। और क्योंकि ये जो है उसी वक्त तक ये स्विचिंग नहीं बनाएगा जब तक इसको मोसफेट नहीं, दूसरी आउटपुट साइड में जो है ना ये साइड तो एसी बनाता है ना, जो ये TL 494 लगा हुआ है ना ये बनाता है, मगर दूसरी साइड जो है वो स्विचिंग भी यही बनाता है एसी, मगर उसमें जो है आपको इनपुट वाले मोसफेट यानी के 41-47 जो है वो लगाने पड़ेंगे। तो तब जाकर जो है ये दूसरी साइड की स्विचिंग वगैरह शो करेगा। तो ऐसे तो बिल्कुल, क्योंकि आउटपुट होगी तो स्विचिंग बनाएगा, ऐसे तो स्विचिंग नहीं बनाएगा ना।
तो अभी जो है इसको लगाते हैं ये वाले इनपुट वाले मॉसफेट और चेक करेंगे क्या है हमारी जो है वो आउटपुट यानी कि इन्वर्टर सेक्शन वाली जो स्विचिंग है वो आ रही है या नहीं आ रही। तो मैं जो है मॉसफेट को सोल्डर करता हूँ। सोल्डर करने के बाद इसको सप्लाई देंगे। सप्लाई देने के बाद और भी मैं आपको बहुत सारी मालूमात दूँगा। कई बार जो है ना दोस्तों ने क्वेश्चन किया है कि सर इसकी जो है अच्छी खासी मालूमात दें हमें। तो टाइम तो इतना होता नहीं है। वे तो बिजली नहीं होती और उसके लिए जो है काम का प्रेशर रहता है, तो इसीलिए जो है काम थोड़ा सा वीडियो वगैरह जो है वो कम बनानी पड़ती है, इसीलिए क्योंकि जो YouTube से कमाई कर रहे हैं वो तो है, मगर हमें तो इससे कुछ हासिल नहीं हो रहा। तो सिर्फ़ और सिर्फ आप भाइयों के लिए जो है मैं वीडियो बनाता हूँ और कुछ नहीं है। मैंने जो है ये वाले मॉसफेट लगा लिए हैं। अभी जो है इसको सप्लाई देते हैं। सप्लाई देने के बाद देखते हैं तो हमारे दूसरे वोल्ट भी आ रहे हैं। तो ये तो ऑन हो गई है। अभी जो है दूसरे वोल्टेज आउटपुट वाले के वगैरह चेक करते हैं। आपने ये वाली ब्लैक तार जो है ना, ये वाली, तो मैं इसको थोड़ा सा ऐसे रखूँ। ब्लैक वाली तार जो है इस रजिस्टर पे रखनी है, ठीक है, और इस पे चेक करना है। 8 वोल्ट आ गए, देखें ये इस पे 8 वोल्ट आ गए, 8 9 8 9, इस पे भी इतने होने चाहिए, देखें, और इस पे 3 से 4 वोल्ट होने चाहिए, देखें, ठीक है। इन दोनों में बराबर होने चाहिए, इन दोनों में भी बराबर होने चाहिए। यहाँ पे कुछ नहीं होंगे, यहाँ पे जो है वो डीसी हाई वोल्ट होंगे, वो भी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ कि कहाँ पे डीसी होंगे। तो देखें 318 वोल्ट जो है वो डीसी आ रहे हैं, 318 वोल्ट देखें। और इसकी स्विचिंग जो है वो 3 वोल्ट है, इन दोनों की, देखें इन दोनों की 3 वोल्ट है और इन दोनों की जो है 8-8 वोल्ट है, ये देखें। तो इसको जो है अभी दूसरी साइड में जा देखते हैं और इसको जो है इसकी सप्लाई को भी डिस्चार्ज करते हैं, क्योंकि शॉक लगता है, बहुत अच्छे तरीके से ही लगता है। ये कैपेसिटर में जब करंट जमा हो जाता है तो अच्छे तरीके से ही शॉर्ट लगती है।
आप भी इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ही एहतियात किया करें कि आपको जो है करंट ना लगे, क्योंकि थोड़ा सा डेंजर होता है। तो कोशिश किया करें कि आपको जो है वो ये आउटपुट वाला करंट ना ही लगे तो अच्छा है। थोड़ी सी मौसम ख़राब है ना, तो इस वजह से थोड़ा सा गला मेरा ख़राब हो आया, तो बार बार जो है वो गला साफ़ करना पड़ रहा है। और आप भाइयों की जो है ये फरमाइश भी थी कि आप जो है किसी इन्वर्टर का रिव्यू करवाएं जिसमें बिल्कुल खाली हो और सारे जो है ना वोल्टेज उसमें आने चाहिए, यानी कि इनपुट के कितनी स्विचिंग आती है और इन्वर्टर सेक्शन की स्विचिंग जो है वो कितनी होती है, यानी कि मोस्टवेट जो एच ब्रिज वाले हैं तो वो जो है कितने कितने वोल्ट बना कर देते हैं और आगे जो है ये स्विचिंग होती है। क्योंकि एच ब्रिज है, इसको स्विचिंग भी कह सकते हैं, और इसको जो है ये एच ब्रिज होता है एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि जो पीछे से बन रहे होते हैं वो डीसी वोल्ट बन रहे होते हैं कैपेसिटर पे। जब इन चारों मोसफेट से गुजरते हैं ना आउटपुट इन्वर्टर सेक्शन वाले, तो यहाँ पे ऑन ऑफ होता है, तो बिजली जो है वो ऐसे हो जाती है जैसे बिजली बनती है ना, ऐसे ही हो जाती है, यानी कि ऑन ऑफ आना। एक बार जो है वो डीसी आता है, एक बार एसी आता है, एक बार जो है वो करंट आती है, दूसरे तरफ अर्थ आती है, यानी कि करंट कह लें या पॉजिटिव कह लें, नेगेटिव पॉजिटिव ऐसे ही फ्रीक्वेंसी बनाती है। जैसे कि बिजली की 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होती है ना, ये उसी लेवल में इसको ले जाती है। ये जो मोसफेट है ना, ये यानी कि ये वाले 740 वाले आप ऐसा कह लें, क्योंकि 740 जो है वो मशहूर है, तो वो 740 वाले जो है ना वो एच ब्रिज बनाते हैं। और एच ब्रिज जो है वो सेक्शन में मैं आपको दिखाता हूँ कि एच ब्रिज सेक्शन हम किसे कहते हैं। तो एच ब्रिज सेक्शन इसको कहते हैं, यानी कि ये लगाएंगे तो ये एच ब्रिज सेक्शन हो जाएगा। और यहाँ से जो है ना ये एसी में कन्वर्ट होगी, जो सप्लाई है ना ये सारी की सारी एसी में कन्वर्ट हो जाएगी। आप मीटर से चेक करेंगे डीसी में, तो डीसी में ये बिल्कुल नहीं बताएगी और एसी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो कभी कभार तो एक मसला आता है कि डीसी एसी मिल जाती हैं, तो उसमें जो है स्विचिंग का मसला भी हो सकता है, और कोई मोसफेट ख़राब हो जाए तो उसी का भी मसला हो जाता है। तो उसमें जो है स्विचिंग में गड़बड़ आती है, तो एसी और डीसी मिला जुला करंट आ जाता है। वैसे करंट तो उर्फ़ आम ज़बान में जो है वो एम्पेयर को ही कहते हैं कि ये कितना करंट ले रही है मोटर, मगर हमारे समझने में जो है ये हम करंट जो है वो पॉजिटिव को कह देते हैं कि यहाँ पे जो है ना ये करंट वाली तार है और ये जो है अर्थ वाली तार है। तो असल में तो करंट जो है वो एम्पेयरों को कहा जाता है, ताकत को ही कहा जाता है, मगर जैसे हम समझें वैसे ही काम होगा। अगर सिर्फ और सिर्फ किसी चीज़ में अटके रहे तो काम नहीं होगा, और कुछ दिनों के बाद जो है सब समझ आ जाता है कि करंट किसको कहते हैं। तो जब हम पहले सीख रहे थे तो हमारे उस्ताद जो है वो कहते थे कि करंट इसको नहीं कहते, करंट इसको कहते हैं। और जब हम देहात में काम के लिए जाते थे तो वो कहते थे
कि हमें जो है वो पंखे से करंट लगा है। तो ऐसे ही समझते समझते हम सारी बात ही समझ गए कि करंट इलाके में जो है वो करंट कहते हैं पॉजिटिव को, और थ्योरी में करंट कहते हैं एम्पेयरों को। तो माशाल्लाह आप भी कुछ दिनों के बाद जो हमारे सीखने वाले दोस्त हैं वो समझ जाएंगे कि हम क्या बता रहे हैं। तो हमें आपसे भी कुछ ना कुछ सीख मिलती है कि आप कहते हैं कि सर फ़लाँ चीज़ जो है आपने बना कर दिखानी है, तो हमारे जहन में नहीं होता कि फ़लाँ चीज़ हम क्या बना कर दें, या तो जब आपकी फरमाइश आती है तो हमें पता चल जाता है कि भाई ने ये कहा है कि हमें ये चीज़ बना कर दो, तो हम वही बना कर दें। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें ये मैंने एसी पे मीटर को रखा, डीसी पे रखा हुआ है। तो ये मैंने चालू किया